अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैर खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह हम भी ठीक हैं। अल्लाह पाक आप सबको अपने घरों में खुश रखे, आबाद रखे। तो जी ये था सुबह का टाइम। तो मैं सुबह उठ के मैंने वज़ू किया, नमाज़ पढ़ी। नमाज़ पढ़ने के बाद तस्बीह की। तो फिर मैं तस्बीह करने के बाद किचन में आई। मेरे बच्चों ने आज फरमाइश की थी कि मम्मा जी हमने ना मैकरोनी खानी है, मैकरोनी लंच बॉक्स में लेके जानी है। तो मैंने कहा चलो मैं बना देती हूँ। मैं सारी तैयारी इसकी रात को सोने से पहले करके सोई थी। मैंने कहा सुबह जल्दी से फिर उठ के तो बच्चों को ना मैकरोनी बना दूँगी, ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा क्योंकि बच्चों का स्कूल का टाइम बहुत कम होता है। तो बहुत जल्दी ना फिर जाना होता है उन्होंने। तो इसीलिए ना मैं रात को इसकी सारी तैयारी करके सोई थी। तो मैंने ये देखे पानी रखा था मैंने, तो पानी में मैंने ऑयल डाला, तो इसमें मैकरोनी डाल के इसको बॉयल करने के लिए रख दिया। फिर है ना ऑयल डालने से ये ना साथ चिपकती नहीं है। तो उसको मैंने बॉयल कर लिया, उसका पानी सारा छान दिया फिर। और पानी छानने के बाद ये देखें फिर मैंने कढ़ाई में घी ऑयल डाला, या घी डाल लें या ऑयल डाल लें, आपकी अपनी मर्ज़ी है। तो मैंने घी डाला और इसमें ना चिकन डाल के इसको ये देखें फ्राई करना है इसको मैंने। तो फ्राई करने के बाद इसमें मैं ये चीज़ें डालूँगी क्योंकि मैं इसमें सब्ज़ियाँ नहीं डाल रही। मेरे बच्चे सब्ज़ियाँ नहीं खाते, ना शिमला मिर्च खाते हैं, ना बंद गोभी खाते हैं। बाकी सब सब्ज़ियाँ भी डालते हैं, चिकन भी डालते हैं, लेकिन मेरे बच्चे नहीं खाते, इसीलिए ना मैं सब्ज़ियाँ नहीं डालती। मैं अकेला चिकन डाल के बनाती हूँ मैकरोनी। जब भी हमारे घर बनती है ना तो ऐसे ही बनती है, अकेला चिकन डाल के। तो सब्ज़ियाँ हम इसमें ऐड नहीं करते। तो ये देखें जी चिकन को फ्राई करने के बाद जो मैकरोनी के डिब्बे से ना वो पैकेट वाला मसाला निकलता है ना, मैंने इसमें वही सारा डाला है। मैं इसमें और कोई मिर्च नमक घर से नहीं डालती। ये मसाला जो होता है ना डिब्बे से निकलता, वही पैकेट डालती हूँ। तो साथ मैंने इसमें सिरका डाला, सोया सॉस, चिली सॉस। तो इसको डाल के मैं फ्राई करूँगी थोड़ी देर। फ्राई करने के बाद इसमें मैं मैकरोनी डालूँगी। इसमें कोई ज़्यादा चीज़ें नहीं डलती, ना ही कोई आपको ज़्यादा मेहनत करनी पड़ती है इसमें। बस यही जो सिरका, सोया सॉस, चिली सॉस और पैकेट वाला मसाला, यही बस डालने पड़ते हैं, ज़्यादा कोई चीज़ें नहीं डालनी पड़ती। तो ये देखें इसकी फ़ाइनल लुक ये रेडी हो गई है। तो इतनी मतलब बहुत जल्दी से बन जाती है ये, 5-10 मिनट यानी कि लगते हैं, इतनी देर नहीं इसको लगती बनाने में। तो ये जल्दी से बन गई थी, बच्चों ने खाई भी और साथ लंच बॉक्स में डाल के ले भी गए। बच्चे स्कूल चले गए थे, मैंने घर का सारा काम किया। घर का काम करने के बाद जी मैं अपनी हवेली आ गई। हवेली आने के बाद मैंने अपनी भैंस को पानी पिलाया। पानी पिला के मैंने इसको बांध दिया था। तो फिर मैंने जी यहाँ से गोबर उठाया, सारा गोबर उठाने के बाद झाड़ू लगाया इधर। जो मेरी बहनें जिन्होंने यानी कि भैंसें वगैरह रखी हैं उनको तो पता है, लेकिन बाद लोग यहाँ से वो कहेंगे कि जे हाय ये क्या कर रहे हैं, ये कैसा काम है, गंदे या गोबर उठा रहे हैं। तो देखें कोई भी काम गंदा नहीं होता। तो कहते हैं ना कि अगर खालिस दूध पीना है, हर चीज़ खालिस लेनी है, तो फिर मेहनत तो करनी होती है ना। तो बाज़ लोग देख के कहेंगे ये क्या है, ये कैसे कर रही हैं हाँ ये। लेकिन हमें अल्हम्दुलिल्लाह हमें अच्छा लगता है। हमारे हर चीज़ घर की, अल्लाह का शुक्र है। दूध भी, दही, लस्सी, हर चीज़, देसी घी। तो बाज़ार से पतला दूध लेने से अच्छा है कि हमारे घर का दूध, अल्लाह का शुक्र है हमारी खुद की भैंस है। तो हमें नहीं, इसमें ना कोई मुँह बनाने वाली बात है, ना कोई नखरे वाली बात है। देखिए मैंने साफ़ सफाई हवेली की, इधर से सारा ये कूड़ा उठा के मैं फेंकूँगी। तो ये देखें मैंने ये सारा उठा लिया, हवेली साफ़ कर दी। और मैंने अपनी ये देखें इधर बांध दी थी। तो आज भैंस को नहलाना था, तो मेरे हस्बैंड कह रहे थे आप भैंस को ना नहलाना, मैं खुद ही नहला दूँगा, बस आप पानी पिला देना। तो भैंस मैंने अपनी बांध के आ गई थी घर। तो घर आके हस्बैंड ने बोला कि लहसुन लगाना है, और मेरी बड़ी बाजी जो मेरी बड़ी ननंद है वो भी कह रही थी इस दफ़ा हमने भी लहसुन लगाना है, हमारे लिए भी क्यारियाँ बनाएं। तो मेरे हस्बैंड ने कहा आप भी लगा लें, तो उनके लिए भी क्यारियाँ बनाई हैं, अपने लिए भी। यहाँ हम अपने मरबे आए हैं, ये देखिए खेतों में। तो ये है जी जो मेरी बहनों, जिन बहनों के घर वाले खेती बाड़ी करते हैं उनको तो ये पता है, ये गन्ने की फसल है जिसे कमाद बोलते हैं।
तो जो नए हैं, जिनको नहीं पता, शहर में रहने वाले हैं, उनको नहीं पता, तो ये देखें, ये है, इसको गन्ने की फसल बोलते हैं, जिसके गन्ने की रो भी हम गन्ने का जूस पीते हैं, रस। और गन्ना अक्सर लोग वो खाते भी हैं। तो ये वो वाली है। ये देखें, क्यारियाँ हमने बनाई हैं, क्यारियों में लहसुन लगाना है। आधी फिर हमने वो सब्जियों के लिए रखी है, जिसमें पालक, मेथी, और साइडों पे हमने गाजरें, मूलियाँ और शलजम लगाने हैं। ये देखें, लहसुन हम लगा रहे हैं। जब तक सर्दी आनी है उस वक्त तक हरा लहसुन हो जाना है। जब ज़्यादा साग वगैरह बनते हैं तो उसमें आपको पता है कि हरा लहसुन अच्छा लगता है, तो उस वक्त तक ये लहसुन हो जाना है। तो ये हम लहसुन लगाने आए थे। मेरी बेटी कह रही थी, मम्मा जी बहुत धूप है। मैंने कहा धूप है, बस ऐसे ही है। तो ये मेरी बाजी का बेटा है, ये भी लगा रहा है, कहता मम्मी मैं भी लगा के देखूँ। मैंने कहा आप भी देख लें। तो ये भी लहसुन लगा रहा था। इसकी भी बहुत स्पीड थी, इसने भी बड़ी जल्दी जल्दी लगाया लहसुन। ये भी लगा रहा था, और साथ क्यारी में इसकी मम्मा लहसुन लगा रही थी। तो ये बहुत, यानी कि सुबह हम 10 बजे के गए हुए मरबे, तो हम 3-4 बजे घर आए शाम को। इतनी देर हमें लगी, क्योंकि क्यारियाँ बाजी ने भी लगानी थी, लहसुन लगाना था, हमने भी लगाना था। ज़्यादा क्यारियाँ थी, ज़्यादा टाइम लगा। आपको पता है, ये देख ले कितनी मेहनत से लगता है ये। तो फिर हमने सब्जियां भी लगानी थी, और मेरी बेटी कह रही मम्मा जी मैं भी लगा के देखी हूँ, मुझे भी बताएं कैसे लगाना है। तो मैंने कहा आप भी ट्राई कर लें। तो ये देखें, ये भी लगा रही है छोटी मेरी बेटी। तो बहुत खुश हो रही थी कि मुझे भी लगाना आ गया। ये देखें, लगा रही है इधर। तो लहसुन जब लगाया उसके बाद मैंने मेथी भी लगाई, हरा धनिया जो वो भी लगाया। फिर बीज जो मेरे हस्बैंड लेके आए थे गाजरों के, मूलियों के और शलजमों के, वो भी हमने लगाए। हमने हमने कहा जब तक सर्दी आनी है तो तब तक ये फसलें, ये सब्जियां हो जानी हैं। तो मैं घर, ये देखें जी आ गई, लहसुन लगा घर आए तो मैं फ्रिज बंद करके गई थी। तो मैंने कहा चलो ना, आपको पता है मेरे हस्बैंड को चोट लगी थी, उसकी वजह से मैं डीपली इसकी ना, यानी कि सफाई नहीं कर सकी थी। तो मैंने कहा अब चलो जी आज इसकी सफाई करती हूँ। मैं आज इसको बंद करके गई थी तो कि बर्फ़ पिघल जाएगी, लेकिन ये इसकी बर्फ़ नहीं पिघली। ये देखिए, बीच से थोड़ी पिघली थी, लेकिन ये जो साइडों पे जमी है ना, ये नहीं उतर रही थी, बहुत मुश्किल थी। तो ना मैं आपको बताऊँ कि मैं इस पे क्या टिप्स जो है ना वो मैं इस्तेमाल करती हूँ। तो जो, अगर बर्फ़ नहीं ना फ्रिज की पिघल रही, तो आप है ना इस पे नमक डाला करें। जब ना नमक डालेंगे ना 5-10 मिनट में ना ये सारी बर्फ़ जल्दी से उतर जाती है, मिनटों में, देर नहीं लगती। और ज़्यादा मेहनत भी नहीं करनी पड़ती कि ज़ोर ज़ोर से इसको उतारना नहीं पड़ता। तो ये जल्दी से उतर जाती है, देखें सारी उतर रही है। थोड़ी सी ये साइड पे जो लास्ट कोने पे ना ये नहीं उतरी थी, मैंने इस पे फिर नमक डाल के ना छोड़ दिया था इसको। मैंने फिर जब तक का ना, मैंने कहा जालियाँ फ्रिज की और जो साइड दरवाज़ों में ट्रे होती है ना वो धो लेती हूँ। मैंने वो डाल के सारी फिर धो के धूप में डाल दी थी। तो नमक डाल के इस पे चली गई थी, तो फिर ये देखें आके मैंने वो धो के आके तो इसको, ये देखें बर्फ़ को उतारा तो जल्दी से उतर गई थी नमक डाल के। तो इतनी ईज़ी तरीके से उतर जाती ना, ज़्यादा मेहनत नहीं करनी पड़ती। तो मैंने कहा ये टिप्स मैं अपनी यूट्यूब फैमिली से शेयर करती हूँ, तो शायद मेरी वजह से अगर किसी को पता चल जाए। तो मैं तो ऐसे ही उतारती हूँ, मुझसे बर्फ़ ज़्यादा देर दिन ना मुझसे सफाई ना हो फ्रिज की, तो बर्फ़ ज़्यादा आपको पता है जम जाती है। 24 घंटे तो फ्रिज ने चलना होता है, तो फिर बर्फ़ ज़्यादा जम जाती है, तो वो जल्दी से ना उतरती नहीं है बर्फ़। तो मैं तो फिर ना ऐसे ही, यानी कि ना नमक डाल लेती हूँ, नमक डाल के ना ऐसे फिर इसकी बर्फ़ उतारती हूँ, जल्दी से मिनटों में उतर जाती है। तो ये देखें, फिर मैंने इसको साफ़ कर दिया, इसकी जालियाँ भी अब मैंने लगा दी, और इसकी ट्रे दरवाजे में भी लगा दी। आई होप को आपको मेरा आज का व्लॉग अच्छा लगा होगा। तो प्लीज़ मुझे लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। आपकी तरफ से ये हौसला अफ़ज़ाई होती है, यही हमारे लिए नाम होता है। अल्लाह हाफ़िज़।